कभी भी अगर आपकी कार अगर इस प्रकार अगर काफ़ी ज़्यादा अगर गंदी हो चुकी है तो प्रॉपर एक चीज़ ध्यान दें, कभी भी आप अपने आप से गीले कपड़े से या फिर लोकल टेम्परोरी इंसान से जो कि आपके कपड़े से ऐसे गाड़ी को अगर वॉश करेंगे तो बिल्कुल ना करवाएं, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी छोटे छोटे डस्ट होते हैं जो कपड़े रगड़ने पे आपकी गाड़ी में स्क्रैचेस ला सकते हैं। तो अगर आपकी गाड़ी अगर काफ़ी ज़्यादा गंदा हो चुका है तो प्रॉपर एक वॉशिंग सेंटर में आप जाए और वहाँ पे गाड़ी को अच्छे से प्रेशर के साथ आपकी गाड़ी को वॉश करवाएं, वरना आपकी गाड़ी में बहुत सारे स्क्रैचेस आ सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा।